तो भाई साहब कहाँ से आए हैं? दरभंगा से। दरभंगा से है ना। सोनी का MCP 2500 कैमरा लिया ना। हाँ। एक बैग एक मेमोरी फ्री मिला है। हाँ। ठीक है ना। हाँ। एक बैटरी एक चार्जर दिया ना। हाँ। कुछ सामान आपने एक्स्ट्रा लिया है, LED बैटरी होती ना। हाँ। अच्छा लगा ना रेट? अच्छा लगा। व्यवहार कैसे लगा? बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा ना। अगर आप सबको भी लेना होगा तो भैया से संपर्क करें, जो भी आपको चाहिए मिल जाएगा ना भाई साहब। सामान मिल जाएगा यहाँ पे। अच्छा व्यवहार लगा ना। हाँ। रेट भी अच्छा लगा। रेट भी अच्छा लगा। बिल्कुल खुश है ना? हाँ खुश हैं। फिर जरूरी पड़ेगा तो आइएगा ना। हाँ जरूर आएंगे। थैंक यू भाई।